नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल सुमेरपुरवाइंस में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि गर्मियों का सीज़न चल रही है तो हमने प्रण लिया है कि हर संडे को हम बेजुबान पक्षियों के लिए कुछ करेंगे। तो आज का हमारा ये ब्लॉग है दोस्तों। हम पक्षियों के लिए दाने लेके जा रहे हैं, जैसे कि मक्की के दाने, बाजरे के दाने, कुछ काठी वगैरह, और ये पानी लेके जा रहे हैं दोस्तों। तो हमसे जितना भी होगा हम उतनी कोशिश करेंगे। दोस्तों, आपसे जितना हो सके उतना पक्षियों की मदद कीजिए। अगर मतलब कहीं पे आप नहीं पहुंच सकते तो अपने टेरिस पे जाके पक्षियों के लिए दाने, पानी, ठंडा पानी रख सकते हैं। इतनी गर्मी के मौसम में पक्षियों की मदद हो जाएगी। चलिए, तो आपका समय ज़्यादा जाया नहीं करेंगे, वीडियो करते हैं स्टार्ट। जैसा कि दोस्तों हमने अभी पानी का प्याला लगा दिया। तो आपसे एक अनुरोध है हमारी ओर से कि आपके घर के पास जो भी पेड़ का पौधा है तो वहाँ पर आप ऐसे पानी के प्याले लगा दें ताकि पक्षी पानी पी सके अच्छे से, और आसपास में थोड़े दाने डाल दें ताकि दाने खाने के बहाने दाने भी खाए और पानी भी पी सके।